وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمام تعریفیں کبریائی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سازوار ہے جس نے اس دنیا کو اور اس کے اندر موجود ساری چیزوں کو صرف اور صرف 6 دنوں میں پیدا کیا۔ لاکھوں درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ بندوں پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی کوششوں سے اسلام ہم تک پہنچا اور آج ہم اسلام کے سائے تلے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ محترم حضرات و خواتین اسلام، آج ذلحج کی 3 تاریخ ہے۔ ذلحج کا جو یہ مہینہ ہے، اس مہینے کے ابتدائی شروع کے 10 دنوں کی اسلام کے اندر بہت بڑی فضیلت آئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں کے اندر کیے جانے والے اعمال کی بڑی اہمیت اور قدر و قیمت ہے۔ ان 10 دنوں کے اندر اللہ کے جو بندے نیک اعمال کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے لیے اچھے اعمال کو انجام دیتے ہیں، اس مہینے کا احترام کرتے ہیں، تو ایسا شخص اللہ رب العالمین کی نظر میں محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ اس مہینے کے شروعات یعنی ابتدائی 10 دنوں کی کتنی اہمیت ہے اور اللہ رب العالمین کے نزدیک اس کا کیا مقام و مرتبہ اور کتنی عظمت ہے، اس کو بتانے کے لیے خود اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر ان 10 دنوں کی قسم کھائی ہے۔ سورۃ الفجر کی جو ہم تلاوت کرتے ہیں اور اس کی جو شروعاتی آیتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے فجر کے وقت کی قسم کھاتے ہوئے کہا، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا یسر۔ تو ان 10 دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو کہا، والفجر وليال عشر، یہ جو 10 راتوں کی قسم کھائی ہے اللہ تبارک و تعالی نے،
दस रातों से मुराद यहाँ ज़िलहिज की शुरुआती यानी इब्तदाई दस दिन मुराद है। जब अल्लाह तबारक व तआला किसी भी चीज़ की कसम खाता है तो उस चीज़ की कसम खाने का मकसद होता है उस चीज़ की अहमियत को बताना, उसकी अजमत को बताना, उसकी मकाम व मर्तबा को वाज़ेह करना होता है। कुरान के अंदर आप देखेंगे अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार जगहों पर कभी चाश्त के वक्त की, कभी रात की, कभी सूरज की, कभी चांद की, यानी अलग अलग जगहों पर अल्लाह तबारक व तआला ने अलग अलग चीज़ों की कसमें खाई है। तो उसका मकसद ही सिर्फ यही कि उन चीज़ों की क्या अहमियत है और उसका क्या मकाम व मर्तबा अल्लाह के नज़दीक है उसको बताना मकसूद होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर इन दस दिनों की फजीलत को बताते हुए कहा कि साल के 12 महीने में कोई दिन ऐसा नहीं है जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला के लिए जब बंदा अमल करता है बनिस्बत इन दस दिनों की अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत ज़्यादा पसंद है। यानी इन दस दिनों के अंदर साल भर हम नेकियां करते हैं अल्लाह हमें अजर व सवाब से नवाजता है। ऐसा नहीं कि साल भर हम नेकी करते हैं, अच्छे काम करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, जिक्र अस्कार करते हैं, अल्लाह की तस्बीह व तहमीद करते हैं तो अल्लाह हमें अजर व सवाब से नहीं नवाजता है। नवाजता है, अल्लाह हमें अजर व सवाब देता है, लेकिन इन दस दिनों के अंदर ये दस दिन ये स्पेशल दिन है, ये स्पेशल दिन है, ये खास दिन है। और जब इंसान अल्लाह तबारक व तआला किसी दिन को खास कर अहमियत बताता है, उसकी कसम खाता है, तो उसके अंदर किए जाने वाले आमाल की भी अजर व सवाब अल्लाह उसी तरह बढ़ा चढ़ा करके देता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दस दिनों के अंदर किए जाने वाले आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बहुत ज़्यादा पसंदीदा और उसका बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है बनिस्बत दूसरे दिनों के। सहाबा ने पूछा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इन दस दिनों के अंदर किए जाने वाले आमाल का अजर व सवाब अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक जिहाद से भी ज़्यादा है? जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में दीन की सरबुलंदी के लिए, तौहीद की सरबुलंदी के लिए लड़ने जाते हैं अल्लाह के रास्ते में, क्या उस जिहाद फी सबीलिल्लाह से भी ज़्यादा अजमत और अजर सवाब इन दस दिनों के अंदर किए जाने वाले आमाल के हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, सिवाय उस शख्स के जो अल्लाह के रास्ते में लड़ने के लिए तो निकलता है लेकिन फिर वो अपने घर वापस नहीं आता है। अल्लाह के लिए अपने घर वालों को छोड़कर, अपने रिश्तेदारों को छोड़कर अल्लाह के रास्ते में लड़ने के लिए तो निकलता है लेकिन न तो वो खुद वापस आता है और न उसकी सवारी उसके घर तक पहुंचती है। उसका मर्तबा, उसका मकाम और उसकी अजमत अलग है जो अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिया जाता है। वरना जो लोग जिहाद करने के लिए जाते हैं और सही सलामत वापस आ जाते हैं ऐसे लोगों की बनिस्बत इन दस दिनों के अंदर जो लोग अच्छे काम करते हैं उनसे भी ज्यादा अजर व सवाब अल्लाह नवाजता है। तो हमें क्या करना है, इन दस दिनों को, इन दस दिनों की अहमियत को समझना है और इन दस दिनों को गनीमत समझना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत और उसका फजल समझ करके इन दस दिनों को इधर उधर की बातों में जाए करने के बजाय हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र अस्कार में, कुरान मजीद की तिलावत में, नवाफिल की पाबंदी करने में, जिक्र अस्कार में हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपना वक्त गुजारना चाहिए। यही वजह है हदीस के अंदर आता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहिज के 9 दिन भी रोज़ा रखते थे। ज़िलहिज के 9 दिन भी रोज़ा रखते थे। क्यों रोज़ा रखते थे? क्योंकि इन 10 दिनों अल्लाह के नबी ने कहा कि इन 10 दिनों के अंदर जो भी अमल किए जाते हैं, जो भी नेकियां की जाती है अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है और उन नेकियों में सबसे ज़्यादा पसंदीदा क्या है? रोज़ा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 10 दिन तो नहीं,
ذلحج کی ایک تاریخ سے لے کر کے ذلحج کی نو تاریخ یعنی مکمل نو روزے اللہ کے نبی رکھا کرتے تھے. تو اگر ہمیں ہم روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں تو کم سے کم ہم لوگوں کو ان دس دنوں کے اندر اچھے کام کی اچھے اعمال کی پابندی کرنی چاہیے, اپنے آپ کو غلط کاموں سے روک کے رکھنا چاہیے, گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے, ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے جس کے اندر اپنا وقت لگانے سے وقت کی ضیاع کے بغیر اور وقت کی بربادی کے علاوہ کچھ اور نہیں ہمیں ملے گا. ایسی چیزوں کے اندر ہمیں ان دس دنوں کے اندر اپنے وقت کو ضائع کرنے سے بچنا چاہیے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں سے پہلے جتنی بھی قومیں گزری ہیں ان کی عمریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت لمبی عمر رکھی تھی. ہزار سال جیتے تھے وہ لوگ. کتنے سال؟ ہزار سال. لیکن ہم لوگ کتنے سال جیتے ہیں؟ 60 سال 70 سال. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت کی جو عمریں رکھی گئی ہے وہ ما بین 60 و 70, 60 سے 70 سال کے بیچ ہماری امت کی عمریں لکھی گئی ہے. اسی کے بیچ اکثریت اللہ رب العالمین کے پیارے ہو جاتے ہیں, اس دنیا کو الوداع کہہ بیٹھتے ہیں, یعنی ان کا انتقال ہو جاتا ہے. اس سے زیادہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اس سے زیادہ بہت کم لوگ زندگی گزار پاتے ہیں, یعنی بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں جو 60 کو پار کر کے 80, 90, 100 تک جاتے ہیں, ورنہ اکثریت میری امت کی ایسے ہیں جو 60 سے 70 کے بیچ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ 60 سے 70 کے بیچ اگر ہمارا انتقال ہو جا رہا ہے, ہماری عمریں اتنی محدود رکھی گئی ہے اور ہم سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں اللہ نے ان کی عمریں اتنی دراز اور اتنی لمبی رکھی تھی, تو کیا جو عمل ہم اتنی ہی عمر میں کریں گے, اس محدود عمر میں ہم کریں گے, تو کیا ان کے اجر و ثواب کو ہم پہنچیں گے؟ کبھی نہیں پہنچ سکتے. وہ 1000 سال جیتے تھے اور 1000 سال میں وہ کتنے عمل کیے ہوں گے, کتنے نیکیاں کیے ہوں گے, اور ہم 60 سال 70 سال جیتے ہیں, تو کیا ان کی اجر و ثواب کو ہم پہنچیں گے؟ نہیں پہنچ سکتے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس امت کے اوپر یہ خاص فضل ہے اور خاص کرم ہے, مہربانی سمجھ لیجئے کہ اللہ نے اس امت کے لیے سال بھر میں کچھ ایسے مواسم, کچھ ایسے ایام اور کچھ ایسے اوقات رکھے ہیں جن کے اندر عمل کم ہوتا ہے لیکن اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھا چڑھا کر کے دیتا ہے. رمضان کا مہینہ لے لیجئے. رمضان کے مہینے کے اندر جو ہم ایک مہینے کا روزہ رکھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایک مہینے کے روزے کا اجر و ثواب کتنا دیتا ہے؟ کسی کو نہیں معلوم, کوئی نہیں جانتا اللہ کتنا اجر و ثواب دے گا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کا اجر و ثواب لکھنے سے بھی منع کر دیا, فرشتے کو منع کر دیا کہ اے میرے فرشتے, میرے بندے جو روزہ رکھتے ہیں اس کا اجر و ثواب تم مت لکھو. ہم نماز پڑھتے ہیں, فرشتے اس کا ثواب لکھ لیتے ہیں. ہم صدقہ کرتے ہیں, فرشتے اس کا ثواب لکھ لیتے ہیں. ہم گناہ کرتے ہیں, فرشتے اس کے جو بھی گناہ ہے, جو بھی اس کے اوپر پنشمنٹ ملنا ہے اس کو لکھ لیتے ہیں. یعنی ہم جو بھی کام کرتے ہیں اللہ نے فرشتے کو مقرر کر دیا ہے, وہ فوراً لکھ لیتے ہیں. لیکن اس رمضان کے مہینے کے اندر جو ہم روزہ رکھتے ہیں, اللہ نے فرشتے کو منع کر دیا کہ تم مت لکھو, میرا بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے, اس روزے کا ثواب میں اپنے بندے کو اپنے ہاتھ سے دوں گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کا جو ہم روزہ رکھتے ہیں اس کا اجر و ثواب لکھنے سے منع کر دیا اور کہا کہ بندہ میرے لیے روزہ رکھتا ہے تو اس کا اجر و ثواب میں دوں گا. اب جب اللہ تبارک و تعالی ہمیں اجر و ثواب سے نوازے گا تو کتنا ثواب دے گا ہم جانتے ہیں. قرآن ہم جب پڑھتے ہیں تو ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ہم کو ملتی ہے, ہم کو معلوم ہے. 3 حرف پڑھیں گے, ایک ورڈ پڑھیں گے, اس کے اندر جتنے لیٹرز ہوں گے اتنا اجر و ثواب ہمیں اللہ تبارک و تعالی دے گا. لیکن روزے کا اجر و ثواب اللہ کتنا دے گا کسی کو معلوم نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جو رمضان کا مہینہ ہمارے لیے
रखा है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत बड़ा फजल है कि हम रखते हैं एक महीने का रोज़ा, सुबह से शाम तक हम भूखे प्यासे रखते हैं, लेकिन उस एक रोज़े का कितना सवाब अल्लाह देगा किसी को मालूम नहीं है। वैसे 30 रोज़े का सवाब अल्लाह कितना देगा किसको मालूम है। इसी तरह रमज़ान के महीने के अंदर ही आखिरी जो 10 दिन हैं, 10 रातें हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने इन 10 दिनों के अंदर जो 10 रातें आती हैं, इन रातों के अंदर अल्लाह ने हमारे लिए एक ऐसी रात रखी है और जो रात के सिर्फ एक साल नहीं, हर साल वो रात आती है और हर साल अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों में से जिसे चाहता है उसे अता करता है। उस एक रात की कितनी फजीलत है, कितना अजर व सवाब अल्लाह तबारक व तआला देता है, जो लैलतुल कद्र के नाम से जिसे हम जानते हैं, कदर वाली रात, अगर इंसान को एक रात मिल जाती है तो अल्लाह ने कहा कि खैरुम मिन अल्फ शहर, हज़ार महीने जो हम इबादत करेंगे अल्लाह तबारक व तआला उस एक रात के अजर व सवाब उसी एक रात के अंदर रखते हैं। तो ये अल्लाह की फजल नहीं है तो किस क्या है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी उम्रें बहुत महदूद रखी है, लेकिन हमारे लिए अल्लाह ने कुछ ऐसे मौके और खैर के कुछ ऐसे अय्याम रखे हैं कि अगर इंसान उन अय्याम को पा लेता है और उसको गनीमत समझ करके अच्छे कामों में अपना, अच्छे आमाल में अपना वक्त लगाता है, तो उससे बड़ा खुश नसीब और उससे ज़्यादा बड़ा सआदतमंद कोई और नहीं हो सकता। अगर इंसान इसके बरक्स करता है, समझिए इस साल हमको अल्लाह ने फिर से दोबारा ये महीना अता किया है और ये 10 दिन अल्लाह ने हमको दिया है, अगर हम इन 10 दिनों को भी दूसरे दिनों की तरह झूठ में या और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला से दूर रहते हुए बुराई करते हुए अगर हम गुजार दें, तो कौन गारंटी देता है कि आइंदा साल फिर हम इन 10 दिनों के लिए ज़िंदा रहेंगे, आइंदा साल फिर ये 10 दिन हमारी ज़िंदगी के अंदर आएगी। गुज़िश्ता साल जो लोग थे, हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो जा चुके हैं, अल्लाह ने दोबारा उनको फिर से वो ज़िंदगी अता नहीं की, वो मौसम और ये अय्याम उनको दोबारा अल्लाह ने अता नहीं किया। तो इसी तरह कौन जानता है कि आइंदा साल फिर हम इन 10 दिनों के लिए रहेंगे या नहीं रहेंगे। इसीलिए अल्लाह ने जो मौका दिया है और ये जो 10 दिन हमें फिर से अता किया है, अल्लाह की रहमत को समझ करके, अल्लाह की नेमत समझ करके, इन 10 दिनों के अंदर हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को नेक आमाल के अंदर अपना वक्त गुजारना चाहिए। अच्छा, इन 10 दिनों के अंदर करना है बहुत सारे आमाल, सदका व खैरात कीजिए, गरीबों की मदद कीजिए, कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, लेकिन स्पेशल जो इन 10 दिनों के अंदर हमें सबसे ज़्यादा जिन चीज़ों की पाबंदी करनी है और हदीस के अंदर जिसका तज़किरा अल्लाह के नबी ने फरमाया है, वो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह व तहमीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकबीर और अल्लाह तबारक व तआला की तहलील यानी ला इलाहा इल्लल्लाह। तो क्या करना है, सबसे ज़्यादा हमें सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते रहना चाहिए। इसके लिए कोई वक्त नहीं है, आप चलते फिरते कहीं भी आप खाना खा रहे हो या दुकान में बैठे हो, कहीं जा रहे हो काम से, आप बाइक पे बैठे हैं, आप पढ़ते जाइए सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ल शैइन कदीर। ये सब कितना है, छोटा छोटा जिक्र है, अगर हम इसको पढ़ते हैं और इसकी पाबंदी इन 10 दिनों के अंदर हम करते हैं, दूसरे दिनों के अंदर भी करनी है, लेकिन इन 10 दिनों के अंदर स्पेशल इन चीज़ों को अल्लाह के नबी ने करने के लिए कहा है, अगर हम पाबंदी से करते हैं तो बनिस्बत दूसरे दिनों के अल्लाह तबारक व तआला हमें स्पेशल सवाब से, ख़ास अजर व सवाब से हमें नवाजेगा। इसीलिए इन 10 दिनों को बेकार की बातों में गुजारने के बजाय पढ़ते हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन की जिक्र में अपनी ज़बान को मशगूल रखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह व तहमीद में अपनी जबान को मशगूल रखिए, अल्लाह तबारक व तआला की कुरान की तिलावत करने में अपने आप को, अपने वक्त को लगाइए और उसके अंदर अपने वक्त को सर्फ कीजिए। इसके बरक्स कि हम इन 10 दिनों को भी दूसरों की बुराई करने में, दूसरों की गीबत करने में, दूसरों की खामियां ढूंढने में, दूसरों के पीछे पड़े रहने में, दूसरों की बुराइयां ढूंढने में, ये पढ़ने उसके पीछे पढ़ कर क्या मिल जाएगा।
ये वक्त फिर हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसीलिए कहना ये है कि इन 10 दिनों की बहुत बड़ी फजीलत है, अल्लाह ने हमको दिया है, इसको गनीमत समझ करके हम इसका इस्तेमाल अच्छे कामों के लिए कर ले, ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कमा ले, अपने गुनाहों की बख्शिश करवा ले और अल्लाह तबारक व तआला से तौबा व इस्तिग़फ़ार। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इन 10 दिनों के अंदर एक दिन हमारे लिए रखा है, वो दिन जिसे हम अरफा के नाम से जानते हैं। अरफा का एक रोज़ा सिर्फ अल्लाह तबारक को हम रखते हैं और रखना सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अरफे के इस रोज़े के बारे में, अरफा का रोज़ा सिर्फ हम लोगों के लिए, जो लोग हज करने जाते हैं और मैदान अरफा के अंदर वकूफ़ करते हैं उनके लिए रोज़ा नहीं है, लेकिन दूसरे मुसलमानों के लिए अरफा का रोज़ा है और उन्हें रखना चाहिए। इस अरफे के रोज़े की कितनी फजीलत है, हम एक रोज़ा रखते हैं लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की फ़ज़ल देखिए कि इस एक रोज़े की वजह से, एक दिन सिर्फ सुबह से शाम तक भूखे प्यासे सिर्फ अल्लाह के लिए रहने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमारे 2 साल के गुनाहों को माफ़ फरमाता है, हमारे 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा होता है। इंसान आए दिन गुनाह करता है, आए दिन अल्लाह की नाफरमानी करता है, आए दिन शिर्क से शिर्किया आमाल को अंजाम देता, आए दिन इंसान अलग अलग तरीके से गुनाहों को अपनी ज़िंदगी के अंदर जगह देते हुए आता है। कौन सा गुनाह हमारे लिए नारे जहन्नम के अंदर जाने का ज़रिया बन जाएगा, कौन से गुनाह की वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़िंदगी के अंदर परेशानियों को लेकर के आ जाए, कोई नहीं जानता है। लेकिन उस गुनाह को अल्लाह तबारक व तआला की फ़ज़ल देखिए कि सिर्फ़ एक रोज़ा हम रखते हैं तो 2 साल में जो हम गुनाह किए होते हैं, एक गुजरे हुए साल का और जो साल आने वाला है जिसके अंदर अभी हम गुनाह भी नहीं किए हैं, अल्लाह तबारक व तआला उस साल के भी हमारे गुनाहों को कफ़ारा बना देता है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी मेहरबानी है, इसलिए अरफा का जो रोज़ा है, एक रोज़ा, उसकी पाबंदी हम में से हर एक मुसलमान को, हर एक को करना चाहिए, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, हर एक को इस सुन्नत पर अमल करना चाहिए। ज़िलहिज की 10वीं तारीख को हम कुर्बानी देते हैं। अब कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए, कुर्बानी के जानवर के ताल्लुक से क्या मसाइल हैं, इसको भी जानना ज़रूरी है, इसलिए कि हम अपनी मर्ज़ी से जैसा जानवर चाहें वैसा ख़रीद करके उसको ज़बह कर दें तो कुर्बानी नहीं होगी। इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ शराइत मुकरर किए हैं, अगर हमारी कुर्बानी का जानवर उन शराइत पर उतरता है तभी चल कर के हमारी कुर्बानी कुर्बानी होगी, वरना फिर अल्लाह तबारक व तआला हमारी कुर्बानी को कबूल नहीं करेगा। सबसे पहले कुर्बानी की जानवर को ज़िक्र करने से पहले एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि जो काम भी हम करें हम अपनी नीयत को सबसे पहले साफ़ कर लें, अपनी नीयत को, अपने इरादे को पूरी तरह से पाक कर ले। सिर्फ और सिर्फ जो भी हमारा अमल हो अल्लाह के लिए हो। इन्नमल आमालु बिन्नियात, जो अल्लाह के नबी ने कहा कि हम जो भी अमल करते हैं उसकी कबूलियत का दारो मदार हमारी नीयत पर है। अमल अगर छोटा है और हमारी नीयत अगर साफ है, अमल जो हम करते हैं छोटा अमल है लेकिन उस अमल के पीछे अल्लाह को सिर्फ राज़ी करना मकसूद है, तो यही अमल हमारे लिए बहुत बड़ा अजर व सवाब का बायस बन जाएगा। लेकिन अमल बहुत बड़ा है, अमल बहुत बड़ा है, नीयत साफ नहीं है, उसके अंदर रियाकारी है, दूसरों को दिखाना मकसूद है, शोहरत कमाना मकसूद है, अमल इतना बड़ा है लेकिन सवाब कितना मिलेगा, थोड़ा भी सवाब नहीं मिलेगा, थोड़ा भी उसका सवाब नहीं मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमारे उस अमल को हमारी सूरत के ऊपर, हमारे चेहरे के ऊपर दे मारेगा। इसलिए कि आपने अल्लाह के लिए जो अमल करना चाहिए था उस अमल के अंदर आपने दूसरों को शरीक कर लिया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी को ज़िक्र करते हुए कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि कल क़यामत के दिन जो लोग भी मेरे साथ दूसरों को शरीक किए होंगे मैं उनको और उनके शुरका को अलग कर दूंगा, यानी उसका अजर व सवाब उन्हें नहीं मिलेगा। तो कुर्बानी का मतलब भी ऐसी ही है, हम जो कुर्बानी ज़बह करते हैं इसके अंदर भी हमारी नीयत साफ़ होनी चाहिए, हमारा इरादा पाक होना चाहिए,
सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए हमारी कुर्बानी होनी चाहिए, और इस नीयत से होनी चाहिए कि ये कुर्बानी जिस शख्सियत की याद दहानी कराती है और उस शख्सियत की ज़िंदगी जैसी गुजरी है, यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कदम कदम पर अल्लाह ने उनको आज़माया और सब्र तहम्मुल के साथ इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हर इम्तिहान को पास करते चले गए और अच्छे नंबरात से कामयाब होते गए। और तो ये इरादा रख करके कि आज मैं इस जानवर को ज़बह कर रहा हूँ, अगर वक्त आए अल्लाह के रास्ते में जान देने का तो मैं अपनी जान देने के लिए भी तैयार रहूँगा। इस शिद्दत और इस एहसास के साथ हम कुर्बानी के जानवर को ज़बह करेंगे, और हमारा इरादा इसके पीछे सिर्फ यही होना चाहिए कि इस कुर्बानी के जरिए अल्लाह तबारक व तआला खुश हो जाए। क्योंकि हम जो जानवर ज़बह करते हैं उसका खून, उसका गोश्त अल्लाह को मकसूद नहीं होता है। हमारे दिल का इरादा क्या है, हमारे दिल के अंदर अल्लाह का क्या खौफ है, किस एहसास के साथ हम कुर्बानी के जानवर के गले के ऊपर अपनी चाकू चलाते हैं, अल्लाह को सिर्फ वही मकसूद होता है। कुरान के अंदर अल्लाह ने कहा लयनालल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलाकि यनालुहु तक्वा मिनकुम। हम कितने जानवर ज़बह करते हैं, क्या ऊँट या बकरे या गाय ज़बह करते हैं, कितने ज़बह करते हैं, अल्लाह को वो नहीं होता है 10 या 15 या 1 काटते हैं, नहीं, आप एक भी काटते हैं लेकिन नीयत और इरादा साफ है, अल्लाह को खुश करना मकसूद है, नबी की सुन्नत पर अमल करना मकसूद है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत को दोहराना मकसूद है, और उनकी सीरत के मुताबिक उनको उसवा बना करके अपनी ज़िंदगी को गुजारना मकसूद है, तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी जानवर कुर्बानी को कबूल करेगा, अगरचे कि हम एक जानवर ही क्यों ना दें। तो सबसे पहली बात, कुर्बानी की जानवर ज़बह करने या ख़रीदने से पहले हम अपनी नीयत को दुरुस्त कर लें। जब हम कुर्बानी की जानवर को ख़रीदने जाएंगे तो कुर्बानी की जानवर के लिए कुछ शरायत हैं, उसी शरायत के मुताबिक हमें कुर्बानी की जानवर को ख़रीदना चाहिए। कुछ ऐब हैं, अगर कुर्बानी के जानवर के अंदर वो ऐब पाए जाएंगे और अगर हम उसको ज़बह कर देंगे तो फिर कुर्बानी कुर्बानी नहीं होगी। उसमें से एक है कि कुर्बानी के जानवर अंधा नहीं होना चाहिए, काना नहीं होना चाहिए। काना का मतलब ये होता है कि आप जिसको जानवर को ख़रीद रहे हैं आप देख रहे हैं कि उसकी आँख दुरुस्त नहीं है, वो तिरछी निगाह से देखती है, चलना किसी और रुख में होता है, वो चला किसी और रुख में जाता है, तो आप जब देख रहे हैं कि इसकी आँख के अंदर बीमारी है, इसका अंधापन भी पूरी तरह से वाज़े हो रहा है, ऐसे जानवर को आप नहीं ख़रीदेंगे। आप ये सोचकर कि चलो थोड़ा ही ना है, थोड़ा ही ना, सिर्फ चलने में ना उनको तकलीफ है, सही से नहीं दिख रहा है, लेकिन मोटा ताज़ा तो है, सस्ते में मिल रहा है, उसको ख़रीद कर ज़बह कर देते हैं, नहीं होगा। आप जानवर ऐसे ख़रीदेंगे कि उसकी आँख के अंदर कोई बीमारी ना हो, उसके आँख के अंदर के अंधापन मौजूद ना हो, वो अच्छी तरह से देखने के काबिल हो। और इसके अलावा जानवर जब हम ख़रीदने चाहते हैं तो दूसरा शर्त ये है, और जिन ऐब से पाक होना है कुर्बानी के जानवर का, उनमें से दूसरा ऐब ये है कि कुर्बानी के जानवर के अंदर किसी भी किस्म की बीमारी नहीं होनी चाहिए, किसी भी किस्म की बीमारी नहीं होनी चाहिए। आप एक जानवर ख़रीदने गए, आपने देखा कि कुर्बानी का जानवर बीमार है, उसे बुखार है, बुखार का मतलब ये है कि आप देखते हैं कि ये जानवर ना तो चलने पर कुदरत रखता है, अगर वो बैठ जाता है तो फिर उठ खड़े होने की ताकत नहीं है, अगर उठ खड़े है हो जाता है तो फिर बैठने की ताकत उसके अंदर नहीं है। आप देख रहे हैं कि इस तरह से बीमार जानवर है और उसकी बीमारी आपको पता चल रहा है, तो अल्लाह के नबी ने ऐसे बीमार जानवर को भी ख़रीदने से मना फरमाया है, ऐसे जानवर की भी हम कुर्बानी नहीं दे सकते। इसी तरह कुर्बानी के जानवर के अंदर तीसरा ऐब कि कुर्बानी के जानवर लंगड़ा ना हो। क्या नहीं होना चाहिए? लंगड़ापन कुर्बानी के जानवर के अंदर नहीं होना चाहिए। आप कुर्बानी के जानवर ख़रीदने गए, आप देख रहे चला करके जानवर को देखते हैं, आपने देखा जानवर को चला करके, आप देख रहे हैं कि कुर्बानी का जानवर जो है वो एक पाँव से लंगड़ रहा है, सही से नहीं चल पा रहा है, उसके अंदर लंगड़ापन मौजूद है और उसकी लंगड़ापन पूरी तरह से आपको मालूम हो रहा है, तो ऐसे लंगड़ा जानवर को भी जो पैर से माजूर हो आप ख़रीद करके कुर्बानी नहीं दे सकते हैं, इसका भी हमें ख्याल रखना चाहिए। और सबसे आखिरी चीज़ जिसका हम में से अक्सर लोग ख्याल नहीं करते हैं, और वो ये है कि जानवर मोटा ताज़ा होना चाहिए।
जानवर मोटा ताज़ा होना चाहिए, उसके अंदर गोश्त होना चाहिए, उसके अंदर गोश्त होना चाहिए, लेकिन इसका हम बहुत कम ख्याल करते हैं। लोग तमाम ऐप से पाक होता है, अंधापन भी नहीं होता है, लंगड़ापन भी नहीं होता है, बीमार भी नहीं होता है, लेकिन उस जानवर के अंदर गोश्त ही नहीं होता है। क्या नहीं होता? गोश्त ही नहीं होता है। देखे तो दूर से ही मालूम होता है कि इसके अंदर गोश्त से ज़्यादा उसकी हड्डी नज़र आ रही है, यानी दुबला पतला जानवर, बिल्कुल गोश्त से खाली जानवर। ऐसे जानवर को भी हम अल्लाह के रास्ते में नहीं ज़बह कर सकते। आप अल्लाह के रास्ते में जानवर को ज़बह कर रहे हैं, अल्लाह के रास्ते में जानवर को कुर्बान कर रहे हैं, अल्लाह के लिए कर रहे हैं, तो अल्लाह के रास्ते में खर्च करने में क्या आता है? आप ऐसे जानवर को खरीदिए जिसके अंदर गोश्त मौजूद हो। आपको मालूम हो रहा हो कि हाँ, इस जानवर के अंदर गोश्त है, इस जानवर के अंदर गोश्त है, इसीलिए अल्लाह के नबी ने बिल्कुल दुबला पतला मरियल जानवर को खरीद कर कुर्बानी देने से आपने मना फरमाया है। तो इन शरायत का ख्याल रखना चाहिए, जानवरों को इन ऐबों से पाक होना चाहिए, तभी चलकर के हमारी कुर्बानी सही मानों में अल्लाह की नज़र में काबिल कबूल होगा और अल्लाह तबारक व तआला हमारी कुर्बानी को कबूल करेगा, वरना फिर हमारी कुर्बानी सुन्नत के मुताबिक ना तो सुन्नत के मुताबिक होगी और ना मा जाने अल्लाह तबारक व तआला उसको कबूल करेगा भी नहीं करेगा। तो कुर्बानी के जानवर को इन ऐबों से पाक होना ज़रूरी है। मुहतरम हजरत, इसी तरह कुर्बानी के जानवर कब ज़बह करना है, ये भी मैं इससे पहले बताया था। आखिरी बात है कि कुर्बानी के जानवर को ज़बह करने का जो सही वक्त है वो है ईद की नमाज के बाद। ईद की नमाज के बाद ही हम कुर्बानी के जानवर को ज़बह करेंगे तो वो कुर्बानी कुर्बानी होगी। हमारे शहरों में होता ये है कि इंसान खुद से तो ज़बह नहीं करते हैं, जानवर को खुद से तो बनाते भी नहीं हैं, उसके लिए बाहर से लोगों को मंगाना पड़ता है, उनको वक्त मंगाना पड़ता है। और ईद के दिन चूंकि एक जगह नहीं, एक आदमी को एक से तीन जगह चार जगह जाना होता है, इसमें ताखीर होने का अंदेशा होता है और हो भी जाता है। तो ये समझ करके कि नहीं ताखीर हो जाएगी, इसीलिए नमाज से पहले फ्री है, ज़बह करके चले जाते हैं, आने के बाद बनवा लेंगे, या नमाज से पहले ही पूरा काम तमाम करके चले जाते हैं, फिर ईद की नमाज पढ़ के आएंगे तो डायरेक्ट पका करके खा लेंगे। तो ऐसा अगर सोच करके करते हैं तो फिर आपकी कुर्बानी कुर्बानी नहीं होगी। चाहे हालात कैसे भी हो, आप कुर्बानी के जानवर को ईद की नमाज के बाद ही ज़बह करेंगे। इसी तरह कुर्बानी के जानवर के लिए कुछ उम्रें भी महदूद हैं, उस उम्र के अंदर अगर जानवर है तभी जा करके हमारी कुर्बानी कुर्बानी होगी। हदीस के अंदर आता है कि कुर्बानी के जानवर का मुसीना होना ज़रूरी है। मुसीना कहा जाता है कि जिस जानवर के सामने के दो दांत, जो उसका पैदाइशी दांत होता है, वो टूट करके उसका नया दांत आ चुका हो, उसको मुसीना कहा जाता है। सामने के दो दांत, पूरे मुंह के दांत नहीं, सामने के दो दांत उसके टूटा हुआ हो और उसके दूसरे दांत आ रहा हो, ऐसे जानवर को हम कुर्बानी देंगे। ऊँट के जानवरों में कब उसके दांत, दूध का जो दांत होता है वो टूट जाता है। ऊँट के लिए कहा गया कि ऊँट जब 5 साल का हो जाता है, ऊँट का बच्चा जब 5 साल का हो जाता है, तो उसके सामने की जो पैदाइशी दांत होती है, इसे दूध का दांत कहा जाता है, वो 5 साल की उम्र में टूट जाता है। तो इसीलिए ऊँट की कुर्बानी अगर हम करना चाहते हैं तो कम से कम ऊँट की उम्र कितनी होनी चाहिए, 5 साल का उसका बच्चा होना चाहिए, तभी चल करके हम उसको काट सकते हैं। अगर 5 से कम है तो फिर हम ऊँट की कुर्बानी नहीं दे सकते। गाय के अंदर कब उसके दूध के दांत टूटता है, तो गाय के लिए कहा गया कि 2 साल के अंदर उसके सामने जो दूध के दांत होता है वो टूट जाता है। तो इसीलिए गाय की कुर्बानी के लिए कहा गया कि अगर उसका बच्चा 2 साल का हो जाता है, मुकम्मल 2 साल का होना चाहिए, 2 साल का हो करके 3रे साल के अंदर दाखिल जब हो जाता है तो उसके दूध के दांत टूट जाता है, यानी 2 साल का अगर गाय का बच्चा है तो हम उसकी कुर्बानी दे सकते हैं। बकरे के अंदर क्या उम्र है, कब उसके दूध के दांत टूट जाती है, तो बकरे के लिए कहा गया कि 1 साल का जब बकरी का बच्चा 1 साल का जब हो जाता है तो उसके दूध के दांत टूट जाता है। तो ये उम्रें मुकर्रर की गई कि ऊँट के लिए 5 साल का, मुकम्मल 5 साल का होना चाहिए, गाय के लिए आपको मुकम्मल 2 साल का होना चाहिए और बकरे के लिए मुकम्मल 1 साल का होना चाहिए, तभी चल करके हम इन जानवरों की कुर्बानी दे सकते हैं। अगर समझिए आप इतना बहुत मेहनत किए, ढूंढे, आपको मिला ही नहीं जानवर, आपको जानवर ही नहीं मिला, लेकिन आपके पास भेड़ का बच्चा है,
जो छः महीने का है और वो ऐसा नज़र आ, वो बकरे की तरह यानी उसके अंदर गोश्त भी नज़र आ रहा है, एक साल बकरी के बच्चे की तरह वो बिल्कुल नज़र आ रहा है, तो अगर भेड़ का बच्चा छः महीने का अगर आपके पास है तो ऐसी मजबूरी की हालत में आप भेड़ के छः महीने के बच्चे को भी कुर्बानी के लिए आप ज़बह कर सकते हैं। ये कब कहा गया? मजबूरी की हालत में, जब ये सारी चीज़ें हमें ना मिले। तो ये चीज़ें कुर्बानी के जानवर के ताल्लुक से हमें याद रखना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि बार इलाहा हम तमाम को ज़िलहिज के जो 10 दिन हैं उन 10 दिनों का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाएँ। अल्लाह तबारक व तआला ज़्यादा से ज़्यादा इन 10 दिनों के अंदर नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाएँ। हम जो भी नेक आमाल इन 10 दिनों के अंदर करें, अल्लाह तबारक व तआला हमारे उन आमाल को कबूलियत से नवाजे, हमारे लिए नारे जहन्नम से नजात का ज़रिया बनाएँ। हमें से जो बीमार है अल्लाह तबारक व तआला उन्हें शिफाए आजिला शिफाए कामिला अता फरमाए। जो लोग भी हज के सफ़र पर निकले हैं हज जैसी अजीम इबादत को अदा करने के लिए, अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम को हज मबरूर से नवाजे और सेहत व आफियत के साथ उन्हें अपने घर तक अल्लाह तबारक व तआला पहुँचा दें। अल्लाह तबारक व तआला हमारी नेक आमाल को कबूलियत से नवाजें। आमीन।